الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أيا للصلاة أيا للصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله اچھو بیٹے جی والد صاحب اسی تیری شرافت نیکی تے احلال تو بہت متاثر تھے کوئی جوان ہے جن آپ کے نسیدہ کرنے لئی اور دیکھا بے والد صاحب اللہ سارا دیتے زندہ رہو بیٹے تے کوشش کر جوان جڑے ہنڈا گری تے بدماشی پہ ڈبے پے نے وہ بھی سیدھے راہ تے آ جا میری کوشش کی تھی مولوی صاحب بس سمجھ نہیں آئی یہ لوگ کیوں گھبرائی دے رستے تے ٹوری جا رہے ہیں ظلم ظلم ہے پتر نیک کرے بدماش کرے ہنڈا کرے پاوے پھر ہون خدا جو او دے رسول دا حکم ہے کہ یہ ظلم ختم کر دینا ہی جا دے جے ظلم مکانا جا دے مولوی صاحب تو پھر میں تو آنا وعدہ کرنا کہ آج تو بعد اچھو ہر ظلم کے خلاف حق کا نعرہ ضرور بلند کرے گا اور ساڈا ظلم سمن یا ساڈی بدماشی اسی تیری سواری ضرور چکنی ہے ڈرائیور اے سمجھنا کرو پترو تسی چپ کرو بزرگو اور بدماشو میں ٹیکسی ڈرائیور جے ٹیکسی ڈرائیور دی گڈی چ کوئی بھی اور بیٹھ جائے اور نو تی پیر دے مار سمجھدا ہے اور 50 روپیاں دی سواری دی خاطر اپنی جان گوا بیٹھی ڈرائیور اوے جان پہن مار دینی ہے تو پیچھے نہیں ماغلوں کا پتر کھون لگے ہو اوے کون ہے تم میں نے اس پردہ دار خاتون دا میر سمجھ لو باجی اور اس طرح اپنی بہن دی باہ پھڑ کے سارے رہنے جبا دے روان جی سارے جب بندیاں دے موہے ہو جے گلہ چنگیاں نہیں لگ دیاں اور نا لی ساڑے کا سنکول ڈر گیا ہے بٹھا رہا اپنی بہن دی ساڑے رہنے جب تو سنکول ہوں دنی ڈر گیا پر سوچ ہے رہا ہوں کہ جے سارے دوں جو کوئی بھی میرا پڑھوایا بڑھا دے قابل ہوئے نا تو میں اپنی بہن دی اپنی ہتھی تارے نال توڑ دیا گا اور تو پھر ایک نہیں اسی دمے تیرے پڑھ گیا ظلم نو مکانا جہاد ہے پتر ظلم نو مکانا جہاد ہے پتر ظلم نو مکانا جہاد ہے پتر غیرت مند لے جان دیتی ہے نا جنہیں میری دھی نو بہن آخیا یہ مطلب ہے بدماشی نو مکان لئی بدماش بننے پوے گا ظلم نو مکان لئی جہاد کرنا ہی پوے گا نہیں تے رب تے اودے بندے دا پیار مک جائے گا چپ کر اچھا مولوی صاحب
ਅਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਤੱਕਿਆ ਸੀ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਜ਼ੁਲਮ ਜ਼ੁਲਮ ਹੁੰਦਾ ਪੁੱਤਰ, ਇਹਨੂੰ ਭਾਵੇਂ ਬਦਮਾਸ਼ ਕਰੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਖੁੰਡਾ ਕਰੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਸ਼ਰੀਫ ਕਰੇ, ਇਹਨੂੰ ਮੁਕਾ ਚਾ ਦੇ। ਸਫਾਈ ਆਪਣੀ ਜਿਰਾ ਜਾਰੀ ਰੱਖੇ। ਮੇਲੋਟ ਅੱਛੂ ਤੇ ਇਰਾਦਾ ਕਤਲ ਦਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਬਿਲਕੁਲ ਬੇਬੁਨਿਆਦ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਮੇਰੂ ਤੇ ਕਾਦਰ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਰਿਕਾਰਡ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਖਤਰਨਾਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜਨਾਬੇ ਵਾਲਾ ਇਹ ਸਰਾਸਰ ਝੂਠ ਹੈ। ਮੁਲਜ਼ਮ ਅੱਛੂ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਰਿਕਾਰਡ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਨਾਮੀ ਬਦਮਾਸ਼ ਹੈ। ਮੁਲਜ਼ਮ ਨੇ ਮੀਰੂ ਤੇ ਉਹਦੇ ਭਰਾ ਕਾਦਰ ਨੂੰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਚੌਕ 'ਚ ਕਤਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਮੇਲੋਟ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕੇਸ ਸਿਰਫ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਪਾਇਆ ਗਿਆ। ਮੇਲੋਟ ਗਵਾਹਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਮੁਲਜ਼ਮ ਉੱਛੂ ਨੇ ਮੌਕਾ ਵਾਰਦਾਤ ਨਾ ਕਿ ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਬਲਕਿ ਫਾਇਰਿੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਮੇਲੋਟ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਇੰਨੇ ਬਾਰੌਣਕ ਚੌਕ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਜ਼ਖਮੀ ਨਾ ਹੋਇਆ। ਜਨਾਬੇ ਵਾਲਾ ਇਸ ਮੁਕੱਦਮੇ ਦੀ ਇਹ ਚੌਥੀ ਤਰੀਕ ਹੈ, ਗਵਾਹਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨਾਂ ਕਲਮ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਤੇ ਫੈਸਲਾ ਸੁਣਾਇਆ ਜਾਏ, ਗਵਾਹ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਜਾਣ। ਬਿਆਨ ਲੈਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਮੇਲੋਟ? ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ। ਹਾਂ ਵੀ ਜੋ ਵੀ ਕੁਛ ਕਹੇਗਾ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਜਾਣਦੇ ਆ ਸੱਚ ਕਹੇਗਾ? ਹਾਂਜੀ, ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਜਾਣ ਕੇ ਸੱਚ ਕਹਾਂਗਾ। ਉਸ ਦਿਨ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮਰ ਗਈ ਸੀ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਸੀ। ਜਨਾਬੇ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਕਹਾਂਗਾ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਜਾਣ ਕੇ ਸੱਚ ਕਹਾਂਗਾ। ਹਜ਼ੂਰੇ ਵਾਲਾ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਾ ਸਮਝਣਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਦਿਨ ਫਿਲਮ ਵੇਖਣ ਗਿਆ ਸਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਮਾਈ ਬਾਪ ਮੈਂ ਜੋ ਕੁਝ ਕਹਾਂਗਾ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਜਾਣ ਕੇ ਸੱਚ ਕਹਾਂਗਾ। ਆਪਣਾ ਹੀ ਕਮਾਨੇ ਆ, ਆਪਣਾ ਹੀ ਖਾਨੇ ਆ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ। ਹਜ਼ੂਰ ਮੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਚੌਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਰ ਹੈ, ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋਇਆ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਇਆ। ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਇਹ ਵੇ ਮੈਂ ਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਗਿਆ ਸਾਂ। ਮੇਲੋਟ ਇਹ ਸਾਰੇ ਗਵਾਹ ਅੱਛੂ ਦੀ ਦਹਿਸ਼ਤ ਤੋਂ ਖੌਫ ਜ਼ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨਹੀਂ ਖੋਲ੍ਹਦੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਰਿਪੋਰਟ ਵਿੱਚ ਮੌਕਾ ਹੈ ਵਾਰਦਾਤ ਦੇ ਇਹ ਚਸ਼ਮਦੀਦ ਗਵਾਹ ਨੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਅਸੀਂ ਹੁਕਮ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਪਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਚੰਦ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅੱਛੂ ਪਹਿਲਵਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣ ਤੋਂ ਮਜਬੂਰ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਹਜ਼ੂਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਲ ਬੱਚਾ ਮਾਰ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਕਿਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ? ਹਾਂ ਹਜ਼ੂਰ, ਇਹੋ ਇਹਨਾਂ ਕਾਦਰ ਤੇ ਮੇਰੂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਖੌਫ ਜ਼ਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਮੇਲੋਟ ਕੇਸ ਅਦਾਲਤ ਤੋਂ ਖਾਰਜ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਗਵਾਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਛੂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਮੁਲਜ਼ਮ ਅੱਛੂ ਤੇ ਇਰਾਦਾ ਕਤਲ ਦਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਸਾਬਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ, ਇਸ ਲਈ ਅਦਾਲਤ ਉਹਨੂੰ ਬਾਇਜ਼ਤ ਤੌਰ ਤੇ ਬਰੀ ਕਰਦੀ। Thank you.
की हुक्म है मौलवी साहब? जी तुम जो कुछ मैं कहना चाहते हो ना, मैं सब समझना वा। ये तो समझ गया पुत्र, तो फिर बदमाशी मुकांजा मुकांजा आप क्यों बदमाश बन? मौलवी साहब, जब पुत्र नु कंजरी दे कोठे तो बुलाना होवे ना, तो प्यो नु कंजरी दे कोठे ते जाना ही पैंदा। बिल्लू, बिल्लू जी, भलवान जी तेरी बाल जा के अग ला दे, ते बैटर नु जंदरा मार के ते चाबी लेके लाड़ी ले आ जाई। बाल जा भलवान जी। अजा अच्छू, अल्लाह करे तेरा खाना खराब हो जाए, जो भी रिहा हो गया ने साडिया दरिया चुका देने, दो चार रुपये कमा ली दे सन, हूं तो भुखे ही मरा गे, जा तेरा खाना खराब हो गया। अच्छू मैं कौन पाठशाट करा सकता, नाले असी ते शहर ही छड़ के जा रहे हैं, की फायदा इस कमाई का, जुए की सारी कमाई आके छू ला जाए, जद फरिया जाएगा फिर आ जाएंगे। ओए किस तरह हो सकता भलवान जी, असि हजार रुपए लिया के ताड़ी बैठक दिहा देते हैं, जितने का दिन आया तुम बैठक ही बंद कर दी। मैं पूरे दो महीने हो गए सन, दिहाड़िया लिया के हथियार ने सर, अज क्यों मोहल्ला ने कर्म करना सी, झटा वजना सी, दरिया चमेटिया हुई है। और मैं क्या आ कि डेरे से जुआ खेडिए जाके फिर आज दरिया पे मलावा नहीं दाल लावा तो किश्ती जीतने। बिल्लू, बिल्लू फटाफट लाई अड्डे से पहुंच जा, अच्छू तेरा बेरा गड़क हो। मैं तुम इसलिए बुलाया कि अच्छू बदमाश सेशन तो रिहा होके शहर वापस आ गया। यस सर, अच्छू की रिहाई की इतना मिल गई है। बाहर आज तन शहर च बड़ा होशियार होकर रहना पेगा, अच्छू ने अपनी आदत के मुताबिक वार्ता जरूर करनी है। तुम फिक्र ना करो सर, मैं इलाके के सारे थाने इतला कर देना, शहर का अमनो अमान बरकरार रहेगा। नहीं अभी चाहना तू जा सकने। ओके सर। मतलब जेल जान का मन कोई दुख नहीं होया, मां रोण चू लग पी है कि मेरे महल चो तौलो ची करके नहीं लंघिया। नहीं नहीं पुत्र एक गल कर। मैं पता मां तू की कहना है, ये दस साडे जेल आने की खुशी तू पकाया की है? लाला तेरे आने की खुशी च मां ने आज पूरा बकरा पकाया। ओ खैर हो जा मेरी मां दी, फिर ते मां मैनू चल के खाना पा के दे। वे मैं तेनु किन्नी वारी कहा पुत्र, अच्छू दी नौकरी छड़ दे, बदमाशां दा यराना कबर नु गल लाना हुंदा है। अच्छू नु कुछ ना कहा कर मां, वो मेरा मालिक बाद ते यार पहले, ते नाले इको ही तो बंदा सारे शहर च जिन्हों मैं प्यार किया। लाले नु दस ते ना मां कि इहदा उस्ताद आया सी। हां पुत्र, अज उन्हें फिर सानू बड़ा जलील किया, कहिंदा सी जे तुसा मेरी गड्डी दा नुकसान पूरा ना किया तो मैं तुहानू सब नू इस मले च बड़ा जलील करांगा। तू अच्छू नू क्यों नहीं कहिंदा वीरा कि तेरा उस्ताद तेरी जान दा दुश्मन हो गया? नहीं नहीं, मैं अच्छू नू कुछ नहीं कहना, जो उन्हें पता लग गया तो मेरे लिए भय लग जाएगा। पर पुत्र मैं तो बड़िया मिन्नत नाल एक महीने की मोहलत मंगी है। तू फिक्र ना कर मां, कुछ ना कुछ जरूर इंतजाम करूंगा। अच्छू बच गया तो फिर की होया, जिंदे छिजा पैदा रहन गिया। मैं तो कहना लाला पहले उस बाहू वकील नुकरे लाना चाहिए जेड़ा हर बारी अच्छू की पैर भी करता। अरे वकील वाला कुट भी पाल लांगे मीनू, पहला मैनू मौके से गुहवे के कर्म आपन पा लैन दे, जेड़े अच्छू की रिहाई का सहारा बने हुए। सच के लाला फिर ठीक है लाला, हूं भावे असी अच्छू दे जिन्ना वड्डा मलबा भी पा देगी, ओनू जेल जान तू कोई जज भी नहीं बचा सकता। एक जज दे बुए ते रिश्वत भेजण लग्या, अच्छू बदमाश नू इस शहर ने मेरा नाम नहीं दसिया। रिश्वत कड़ी गल दी सरकार, अच्छू पहलवान की रीत है, तो जो भी जेलों रिहा होकर आंदा सारे शहर च मिठाई वंडी जाती है,
ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਈ ਕਿ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਮੁਹਾਫਿਜ਼ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਰਾਨੇ ਨਹੀਂ, ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਕੇ ਰੋਜ਼ੀ ਕਮਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਗੱਲ ਨਾ ਕਹੋ ਸਰਕਾਰ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਛੂ ਪਹਿਲਵਾਨ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਰਿਸ਼ਵਤ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਨਜ਼ਾਨਾ ਅੱਛੂ ਪਹਿਲਵਾਨ ਮੁਕੱਦਮਾ ਸੁਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਜੱਜ ਨੂੰ ਕਹੀਦਾ। ਨਿਕਲ ਜਾ ਇੱਥੋਂ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਨਿਕਲ ਜਾ ਇੱਥੋਂ। ਇਹ ਤੇ ਐਵੇਂ ਹੀ ਗਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਹਿਬ ਆ। ਹੈਲੋ ਹੋਸਟਰ, ਸਾਡੇ ਅਗਲੇ ਮੁਕੱਦਮੇ ਦਾ ਬਿਆਨ ਆ। ਸੱਕੇ ਜਾਵਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਜਿੱਤੇ ਕਿ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਪਰ ਇਹ ਨੋਟ ਕਿਉਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ? ਓ ਯਾਰ ਬਾਬ ਅਖਤਰ, ਅਸੀਂ ਬਦਮਾਸ਼ ਬੰਦੇ ਆ, ਕਦੀ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਕਦੀ ਹਸਪਤਾਲਾਂ 'ਚ ਦੁਸ਼ਮਣ ਰਾਜੇ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਈਏ। ਅੱਛੋ, ਵਕਾਲਤ ਮੇਰਾ ਪੇਸ਼ਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਪਰ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਦੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕਰਨਾ ਮੇਰਾ ਅਸੂਲ ਨਹੀਂ। ਪਹਿਲਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਨੋਟ ਵਾਪਸ ਲੈ। ਉਹ ਨੋਟਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਖੇਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਾਬੂ ਅਖਤਰ, ਨੋਟਾਂ ਵਾਲੇ ਵੀ ਤਾਂ ਫਾਹੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ। ਅੱਛੂ, ਉਹ ਲੱਗਦੇ ਹੋਣਗੇ ਪਰ ਮੈਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖੇ। ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੀ, ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਸਜ਼ਾ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਦੀ, ਤੇ ਖੁਦਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਨੂੰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਜ਼ਾ ਦਿੰਦਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੇਸਮਝ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ। ਭੈਣ ਦੀ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ, ਨਾਲੇ ਬੇਟੀ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਅਸਾਸਾ ਵੀ ਤਾਂ ਤੂੰ। ਉਹ ਛੱਡੋ ਉਹਨੂੰ ਮਾਮਾ ਜੀ, ਉਹ ਤੇ ਪਾਗਲ, ਘਰ ਹੀ ਚੋਵੇ ਤੇ ਸਮਝ ਲਵੋ ਕੇਸ ਮੇਰੇ ਤੇ ਬਣਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਆ? ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਡੈਡੀ, ਆਪਣੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਚ ਤੀਜ ਬੇਸੀ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਉਹ ਮਰ ਗਿਆ ਬਈ। ਬੇਟੇ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਰਹੇ ਸਾਂ। ਹਾਂ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਰਹੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਅਖਤਰ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦਿੰਦੀ? ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ? ਤੋਬਾ ਮੇਰੀ ਤੋਬਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਸ ਚ ਮਿਲ ਕੇ ਤੇ ਇਹ ਮਲਬਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਮਿਸਟਰ ਅਖਤਰ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਜਿੱਤਿਆ ਉਹਦੀ ਮੈਂ ਪਾਰਟੀ ਨਾ ਮਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ? ਅਖਤਰ ਬੇਟੇ, ਤੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ ਪਰ ਤੇਰਾ ਆਪਣਾ ਬਚਣਾ ਬੜਾ ਵਾਰ। ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟੀ, ਤੈਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਲੈਂਦੇ ਜਾ ਮਾਮਾ ਜੀ। ਮੁਕੱਦਮਾ ਤੂੰ ਜਿੱਤਿਆ ਬੇਟਾ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ ਤੇ ਮਿਸਟਰ ਅਖਤਰ, ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ? ਜੇ ਹੁਕਮ ਦਿਓ ਤੇ ਇੱਕ ਮੁਕੱਦਮੇ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੇ ਇਸ ਮੁਕੱਦਮੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? ਇਹ ਤੇ ਫਾਈਲ ਪੜਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਫੇਰ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਪਾ ਦੇਣੀ, ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੈ ਇਸ ਬੇਗੁਨਾਹ ਦਾ? ਬੇਗੁਨਾਹ? ਉਹ ਬੇਗੁਨਾਹ ਤੇ ਮੈਂ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ। ਕੀ ਮਤਲਬ? ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੇ ਮੈਂ ਨਾ ਜਾਣਦਿਆਂ ਤੇ ਫੇਰ? ਤੇ ਫੇਰ ਮੈਂ ਵਕਾਲਤ ਛੱਡ ਕੇ ਭੱਲੇ ਲਾ ਲਾਂਗਾ। ਇੰਨੀ ਸੰਗ ਦਿਲੀ ਵੀ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਇਹ ਦਿਲ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਜੁੜਦਾ। ਮੋਇਆ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਵੀ ਤੇ ਕਦੇ ਜਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਮਰ ਤੇ ਮੈਂ ਗਈ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕਿ ਤੇਰੇ ਇੱਥੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ? ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਤੇਰੇ ਸੀਨੇ 'ਚ ਦਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਦਿਲ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਪਰ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਇਹਦੇ ਵੱਲ ਉਸ ਵੇਲੇ ਧਿਆਨ ਦਿਆਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵਾਂ। ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਆਪਣਾ ਸਭ ਕੁਝ ਗਵਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਫਜ਼ਲ ਕਰੀ ਮਾਲਾ, ਫੇਰ ਨਾ ਹੋਣਿਆ। ਅਖਤਰ, ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾਰੇਗਾ। ਦਿਲ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਤੋੜੀਦਾ, thank you.
सोना वेला आया है। असी अपने दुश्मन के दर्शन किए ने। अज जे फैसला असी जरूर करना ही अच्छू या असी इस शहर च रवांगे या तू शहर च जाएगा। ओ शहर ते की जे तुहाडे कोलों मुल्क ना छुड़ा दिया ते दुश्मनी कर दी होई। अरे शीदिया नौकरियों कर दिता ओए मेरी रकम दिना के नहीं। मेरे पुत्र नु छड़ दे वे जालिमा, कुछ दिना दी मोहलत दे दे, असी तेरी सारा नुकसान पूरा कर। रोन वाली अखा का ख्याल ना हो मैनू। मेरे वीर नु छड़ दे वे, अगले महीने मेरी कमेटी निकलेगी, सारी रकम तेन दे देंगी। ठीक है, तेरी गल असी किवें टाल सकने आ। जा भाई, तू हूं आजाद है, ते रकम मैं आप ही वसूल कर लूंगा। आ भाई मैं तेन इसलिए बुलाया पैना कि खैर ना लापता हूं बचपन के दिन टप चुकी है, ते मैं चाहनी हाँ कोई चंगा जा रिश्ता लभ के यह फर्ज भी पूरा कर दिया। क्यों नहीं भैन जी, आपदा लई रिश्तियां की कमी है। जिंदे रहो मां, तेन साडी उम्र भी लगे। बदमाशी ने एदे कोलो इन्नी तमीज भी खो ली है की मतलब एहो ही कि जिस कुड़ी का रिश्ता मैं लेके आई है ना उहदे भरा नूं लोकी बदमाश कहंदे ने। बदमाश की ना है उस बदमाश का? ना जो दा असलम है, पर जदों दी रब ने उन्हां दी सुनी है ना लोकी इहनूं अच्छू कहंदे ने। अच्छू बदमाश दी भैण दा रिश्ता आया है एक कानून दे मुहाफिज़ दे घर। बदमाश एक जज नूं अपना बहना ही इसलिए बनाना चाहता है
कि पुलिस से सोच के उन्हें हथ न पा सके कि वो एक जज का साला इतों वापस चले जाओ माँ जी ते कह देना अच्छू बदमाश नू कि बदमाशा दिया पैरा बदमाशा दे कारी चंगिया लगदिया ने पर पुत्र चले जाओ माँ जी चले जाओ अज पता लगा है कि बदमाश अपनी बदमाशी कायम रखने लई कानून के मुहाफिजा नू पैरा की रिश्वत भी देंदे ने गुस्ताखी की माफी चाहना माँ जी तुसी आप देख लिया जे इंसाफ नू खरीदन लई इज्जत नू भी रिश्वत बना के भेजा जाता है एक ही कह रही है पैना ये मैं नहीं कह रही हर वो शरीफ कर कह रहा है जिन्होंने बदमाश की भैन का रिश्ता लैन तो इनकार किया पैना मैं ठीक कह रही हूँ जेड़े भी बूहे ते गई है नाकामी के सिवा कुछ नहीं मिलिया चाहनी है धीनू अपनी जिंदगी सुहागण वेख सके तो पुत्र बदमाशी छड़ दे तेरी धी की बर्बादी का जिम्मेदार तेरा बदमाश पुत्र है बदमाश तिन्ने का पुत्र है तरह दे विच मेरे तेरा की कसूर है कौन समझाए इस अन्नी दुनिया कि सजा मुजरम नूं दिती जांदी है बेगुनाह नूं नहीं कोई गल नहीं पैणा दस बदमाश हो मैगजीन तो ठीक रख लिया भलवान जी किलो भलवान ने 1000 रुपया भेजा जी चंगा सलाम पहलवाने आजम मैं क्या दौड़ ला के आए हो बड़िया बावा शावा कटवा रहे हो मैं गोल्डन मार्केट तो आया छू पहलवान मैं फजल लूंबड़ ने भेजे उन्हें क्या माझे कान टूटे को होके ना तो जीजे डोई वाले मिलता आई खैर तो है खैर ही खैर है मेरे बादशाह दो डाले काश दे भेजे सू तो उन्हें क्या सिक्के शहर के हाकम मेरा सलाम अर्ज करना उन्हें पत्ती भेजी है कि नहीं भेजी मेरे बादशाह तुम चाह से पीनी शुरू करो पूरे मुल्क दिया पत्तियां का ढेर ला देंगे पीली पत्ती नीली पत्ती काली पत्ती चाह की पत्ती और मेरा मतलब है बादशाह ने क्या सिक्के रकम चो थोड़े जे पैसे काटने पूरे हो जाते आप कदम ढेर कर देंगे आके बस यार माल अंदर रख ले जाके कह दी जो पत्ती ना पहुंची तो मैं आप पहुंच जाऊंगा चल दफा दो बहुत अच्छा पहलवान जी सलाम अलैकुम कासू पर की गल है बड़ा चुपचाप बैठा ख्याल से है कोई पैसे तेले की लोड़ तो नहीं नहीं पहलवान जी वो तो फिर और कि गल है नाले सू यार कहना है नाले यार मारी करी जा रहे हैं कह रहे हैं बुला कह रहे हैं वो कि रोक है तू मेरे को लुका रहे हैं लुकाना की है भगवान जी जिस बंदे की मैं पहले टक्सी चला था उन्हें जीना औखा कर दिता इसलिए तो मैं तुम कोई दसा नहीं भगवान जी कि ताड़ी फिरकी पाद तो मैं नहीं चाहता जोड़ा मालिक मैं याद समझता वो मेरे किसे पास से लिया उस मालक की टैक्सी मेरे को बच गई थी मैं पूरा महीना अस्पताल च रहा नुकसान की रकम पूरी करने मेरी मां तो भैन की बेइज्जती करता है हूं तक तू मेरे को रुकाई रखे पत नसीब है कौन अच्छू का चिते तो साया पै जाए वो शेर बन जाता है तू मेरे दिल से निर रह के अपनी मां भैन की बेइज्जती कराने आ मेरे नाल बेईमानी करन दा हुक्म ना दे सवारियां अगे ही समझदियां कि असीं धोखे बाद फिर मेरी नौकरी छड़ दे मेरे निके निके भैणां भरावां दा रिज़क ना खाओ उस्ताद जे तू घट कमा लेगा तो तैनूं की फर्क पै जाएगा आ भी कसू बड़े दिन बाद आया और जा मुंडिया कोई बिछोतरा लिया तीजा बार मां की मजबूरी का कर दिता एक कासू
एक गल कर खोल सुन जे तेरे कुछ साफ बाकी रह गए ने तो उन्होंने अच्छू की खैरात समझी है पुलिस ने बयान लिखा लग गया का सुर नहीं ਝੋਲੀਆਂ ਖਾਲੀ ਕਰਨ ਦਾ ਈ ਖਾਣ ਨੂੰ ਤਰਸੇਗਾ ਓਏ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਤੇ ਤਰਸ ਆਉਂਦਾ ਈ ਹੁਣ ਤੇਰੀ ਬੁੱਢੀ ਮਾਂ ਚ ਤੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਵਹਿਣ ਪਾਉਣ ਦਾ ਹੌਸਲਾ ਨਾ ਹੋਸੀ ਮੇਰੀ ਵੀ ਅੱਬਾ ਬੰਦ ਕਸੂ ਓਏ ਜੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤੋਂ ਅੱਬਾ ਨਾਲ ਮਾਰ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਤੂੰ ਰੱਬ ਅੱਗੇ ਕਿਲਾ ਕਰਨਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਜਾਂ ਤੋ ਪਵਨ ਲੱਭਾ ਵਿਆਹ ਤੇ ਤੂੰ ਅੱਜ ਪਿਆ ਬੰਨ ਕਾਕਾ ਤੇ ਅਸਾਂ ਆਪਣੀ ਬਾਹ ਕਟਵਾਈ ਐਸੇ ਲਈ ਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਬਾਹ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਮਾਰਨ ਦਾ ਸੁਆਦ ਚਾਹੁੰਦਾ ਈ
ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਹਾਂ ਸੀਟੀ ਨੇ ਤੇਰੇ ਸਾਹ ਹੋਰ ਵਧਾ ਦਿੱਤੇ ਨੀ ਕੰਬਲਿਆ ਓਏ ਤੇਰੀ ਤੇ ਮੈਂਡੀ ਏ ਟੱਕਰ ਹੁਦਾ ਰਵੀਆ ਓਏ ਰੱਬ ਕਰੇ ਸੀ ਤੇਰੀ ਤੇ ਮੈਂਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋ ਸੀ ਹਾਂ ਮੈਨੇ ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਇਸਕੀ ਜਾਨ ਬਚਾਈ ਹੈ ਆਪ ਚਾਹੇ ਇਸਕਾ ਬਿਆਨ ਦੇ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂ ਬਾਈ ਤੇਰੇ ਤੇ ਇਹ ਕਾਤਲਾਂ ਦਾ ਹਮਲਾ ਕਿਹਨੇ ਕੀਤਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੇਰੇ ਕੋਈ ਸਾਹ ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਛੂ ਦੀ ਖੈਰਾਤ ਸਮਝੀ ਹੋਏ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਲਿਖਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਕਾਸੂ ਨੇ ਵੀ ਅੱਛੂ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖਾਈ ਮੈਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਸਾਹਿਬ ਬਹਾਦਰ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪਰ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਯਕੀਨਨ ਉਸ ਮੁਜਰਮ ਦੀ ਦਹਿਸ਼ਤ ਨੇ ਤੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਉਹਨੇ ਹਮਲਾ ਹੀ ਨੇੜੇ ਕੀਤਾ ਸਾਹਿਬ ਬਹਾਦਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਪਛਾਣ ਲੈਂਦਾ ਓਏ ਤੇਰੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮੇਰੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਨਹੀਂ ਅੱਛੋ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਨਿਭਾਵਾਂਗਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਨਿਭਾਵਾਂਗਾ ਅੱਛੋ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਵੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਉਜਾੜਨ ਵਾਲਿਆ ਕਦੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਚਾਤੀ ਮਾਰਿਓ ਭੈਣ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਤੇ ਮਾਂ ਦਾ ਬੁਢਾਪਾ ਕਦੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਤੇ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਮਾਂ ਦੇ ਅੱਥਰੂ ਤੇ ਭੈਣ ਦਾ ਪਿਆਰ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਬਣ ਕੇ ਨਾ ਤੂੰ ਇੱਕ ਭੈਣ ਦਾ ਭਰਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਨਾ ਇੱਕ ਮਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਵੇ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਦੇ ਨਸ਼ੇ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੁ ਬੇਸ਼ਰਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਵੇ ਕਿ ਤੇਰੀ ਸ਼ਰਮਾ ਵਾਲੀ ਭੈਣ ਕਿਸੇ ਸ਼ਰੀਕ ਘਰ ਦੀ ਨਾ ਵੀ ਬਣ ਸਕੀ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦਾ ਸਵਾਲ ਭੇਜਿਆ ਇਹੋ ਜਵਾਬ ਆਇਆ ਕਿ ਬਦਮਾਸ਼ ਦੀ ਭੈਣ ਕਿਸੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਦੇ ਘਰ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ ਮਾਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ ਵੇ ਸੁਣਦਾ ਜਾ ਸੁਣਦਾ ਜਾ ਤੂੰ ਇੱਕ ਮਾਂ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਕਾਤਲ ਤੇ ਭੈਣ ਦੀ ਬਰਬਾਦੀ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹੈ ਜਦ ਤੱਕ ਤੂੰ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੇਗਾ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਦੀ ਸੁਆ ਜੋੜਨ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕੇਗੀ ਇਹ ਨਾ ਕਹੋ ਮਾਂ ਇਹ ਨਾ ਕਹੋ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਲੱਭਣ ਆਪ ਜਾਵਾਂਗਾ ਵੇਖਾਂਗਾ ਇਨਕਾਰ ਕਿਹੜਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਵੇ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਵਾਰ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਨਾਲ ਖਰੀਦੇ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਕਰ ਇਹਦੇ ਲਈ ਭਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਵੀ ਛੱਡਣੀ ਪਈ ਹਾਂ ਮਾਂ ਜੀ ਅੱਛੂ ਬਦਮਾਸ਼ ਮਰ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਵਾਨ ਭੈਣ ਦਾ ਭਰਾ ਖਲੋਤਾ ਹੈ ਜਵਾਨ ਭੈਣ ਦਾ ਭਰਾ ਆਹੋ ਮਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਸਵਾਲੀ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਵਾਂ ਮੈਨੂੰ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਨਾ ਟੁਰਨਾ ਤੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਹੋ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾ ਮਾਂ ਜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਨੂੰਹ ਬਣਾ ਲਓ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਸੋਨੇ ਨਾਲ ਤੋਲ ਦਿਆਂਗਾ ਜੇ ਮਾਵਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਸੋਨੇ ਦੇ ਬਦਲੇ ਵੇਚ ਦੇਣ ਤੇ ਸ਼ਰੀਫ ਕਰਾਮ ਦੀ ਸਿਰਫ ਕੰਜਰੀਆਂ ਹੋਣ ਚਲਾ ਜਾ ਇੱਥੋਂ ਬਦਮਾਸ਼ ਭਰਾ ਦੀ ਭੈਣ ਦੀ ਇਸ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਬਦਮਾਸ਼ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਕੋਈ ਬਦਮਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਖਲੋਤਾ ਹੈ
एक बदमाश ते मेरा पुत्र बदमाशी से मैं छड़ते सी है बाबा जी ते नाले जवान पैरां दे भरा भी कदे बदमाश होए ने तो ए दस कहना की चाहना मैं तुहाडे बूहे ते एक सवाली बन के आया बाबा जी रब दे वास्ते जी मैनू खाली हथ ना टोरना मेरी भैन नू अपने नूं बुला लो बाबा जी मैं उन्हूं सोने नाल तोल के पैगरों विजा करांगा ओए जे तू पुत्रां नूं नोटां दे बदले वेच दिंदे ते अज शरीफा दे घर सिर्फ कंजरियां ही होंदियां बाबा जी ओए चला जा इत्थों मेरे पुत्र की जान किसी शरीफ के घर से जा सकती है किसी बदमाश की बैठक इच नहीं बदमाशी सारी हयाती मैं की थी बाबा जी इस मेरी भैन का की कसूर है रब का वास्ता जे एक बदमाश भरा की सजा उसकी भैन नू ना दियो ओए जे भैन नू ब्यान दैन नहीं शौकी ते उन्हूं किसी कोठे ते पा दे इस लई कि बदमाश की बैठक ते कंजरी के कोठे च कोई फर्क नहीं होता आखिर बदमाश है ना पैन की डोली हाले टोरी भी नहीं ते फिर चुक लिया माफ करो बाबा जी मैं भूल गया था कि मैं बदमाशी छोड़ देती है मैं बदमाशी छोड़ देती है चला जाता हूं मैं कहना चला जाता हूं अरे चला जाता हूं जिमें कंजरी की धी कंजरी होंगी है इंजी बदमाश की भैन बदमाश होंगी है तेरी भैन का मुकद्दर सुअर चोरा नहीं सिर्फ कहाने कहाने सच क्या जे बाबा जी मेरे जे बदमाशा दिया भैन सुअर चोरे का नहीं कफन का मुही देखना चाहिए कफन का मुही देखना चाहिए कंजरी दी ती कंजरी होंदी है एंजी बदमाश दी पैन भी बदमाश होंदी है तेरी पैन दा मुकद्दर सुआ चोरा नहीं सिर्फ कफन है तेरी पैन दा मुकद्दर सुआ चोरा नहीं सिर्फ कफन है सिर्फ कफन है सिर्फ कफन है बड़ा पैरा खा देखे आराम ना सोने पुत्र ख्वाब कदे सच्चे नहीं होंदे नहीं मां जड़े तू ख्वाब देखे वो जरूर सच्चे होंगे जाके सारे शहर वाले लोग कहते मां अच्छू बदमाश मर गया ना अच्छू बदमाश मर गया एक जवान बहन का भरा हमेशा नहीं जिंदा हो गया अच्छू अच्छू मां अज तो बाद तेरा अच्छू बदमाशी के रस्ते से नहीं तेरे दसवे शराफत रिश्ते से चलेगा मां जिन्नी जल्दी भी हो सकता है आपदा रिश्ता करके उन्हें इस घरों में जा कर दे अच्छू शुक्र है मेरे अमाल का शुक्र है तेरा एना नंबर तो पास हुई आहो वाह भाई वाह क्या बात है दो साल बाद पास हुई है ते ओ भी थर्ड डिवीजन दे कि दिन नलायक कुड़ी ना वहां पे आसा ना अख्तर फिर वही ताना जनाब दी जिमे फोटो आई से अखबार है ना अच्छा हूं की खिदमत करा मेरा ख्याल है कोई इनाम लेना चाहते हो तू मिल गया इस तो बड़ा इनाम होर की हो सकता है जी हां जी ताड़ी एक एक बेरुखी मेरे दिल से लिखी जा रही है वक्त आ लें जे मैं गिन गिन के बदले ना ले तो मैं अपने अब्बा जी नु गाल ना कड़ो साडे मामा जी बड़े शरीफ आदमी ने बड़े शरीफ आदमी ने ए ते मानदे हो ना एदे च की शक ते फिर उन्होंने तानू बुलाया दादे ना तो मैं झूठी मूठी इनकार कर रही हूं ए
ते बड़े चंगा कीता है। मैं को पागल ते ना ने हां करदा फिरा। देख अख्तर बड़ी हो गई है, हुन मेरा बन जा प्यार लेते एक कायनात बनी है। ऐ ते बिल्कुल ठीक है, पर पेट सिर्फ दो रोटियां मांगता है। छड़ पर ना सोचा नो प्यार इच डूब जा, सिर्फ प्यार इच। टैक्सी ड्राइवर को मैं छुड़ियां मरवा के मेरे सीने से वो फट लाया कि जी करदा उन्हें फायर लवा देवा। ओए उन्हें फायर लवाने की की लोड़ है, ये तो तू दस ही चुका कोई जवान भैन का भरा है। दुश्मन नु मारन तू पहला लाला उहदी गैरत मारनी चाहिए। मेनू ठीक कहंदे तो फिर तुसी मैनां सौदा मुकाओ यार, लवोगे की 10,000 मंजूर है। अल्ला फल 5,000 रुपया ब्याना, बाकी रकम उस वेला देंगा
ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਭੈਣ ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏਗੀ। ਮੁੱਕ ਗਈ। ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਇਸ ਵਾਰਦਾਤ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਓਏ ਮੈਂ ਸਭ ਸਮਝਣਾ ਬਾਹੂ, ਅੱਛੂ ਦੇ ਖੌਫ ਤੋਂ ਤੂੰ ਥਾਣੇ 'ਚ ਪਰਚਾ ਕਰਾਉਣ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ। ਹੁਣ ਤੂੰ ਜਾ ਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਸ਼ੇਰੇ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਵਿਖਾ ਦੇ ਤੇ ਕੱਲ ਉਸ ਟੈਕਸੀ ਡਰਾਈਵਰ ਦੀ ਭੈਣ ਤੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਆਉਣੀ। ਰੱਬ ਕਰੇ ਤੇਰੇ ਵਿਆਹ ਦੀ ਗੱਲ ਪੁੱਜੇ। ਕਿੰਨਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਡਾਲਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਘਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇ। ਉਹ ਚੱਲੀ ਹੋ ਗਈ ਤੂੰ ਤੇ ਐਵੇਂ। ਮੈਂ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਮਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਰੁਖਸਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਮਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਉਹਦੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਹਦੀ ਲਾਡਲੀ ਧੀ ਦੀ ਡੋਲੀ ਨਹੀਂ ਉੱਠੀ। ਸਾਡੀ ਬੜੀ ਦੇਰ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਸੀ ਭੈਣਾ ਕਿ ਇਸ ਘਰ ਦੀ ਧੀ ਸਾਡੀ ਨੂੰਹ ਬਣੇ। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇੰਝ ਲੱਗਾ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੀ ਧੀ ਕਿਸੇ ਗੈਰ ਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਹੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਕਿਉਂ ਨੀ ਕਿਉਂ ਨੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਧੀ ਉਹੀ ਰਾਜ ਕਰੇਗੀ ਜੋ ਇਸ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕਰਦੀ ਰਹੀ। ਉਹ ਭਈ ਇਹ ਤਾਂ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਵਿਆਹ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਤਾਂ ਮੁਕਰਰ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂ ਵਾ। ਪਰ ਅੱਛੂ ਹੈ ਕਿੱਥੇ? ਅੰਦਰ ਵੇ, ਭੈਣ ਨਾਲ ਬੜਾ ਹੀ ਪਿਆਰ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿਧਿਆ ਹੋਣ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦਾ। ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਆਈ। ਬੇਗਮ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਬਦਮਾਸ਼ ਲੋਕ ਬੜੇ ਹੀ ਖੁਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਅੱਛੂ ਪੁੱਤਰ, ਤੈਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ। ਖੈਰ ਮੁਬਾਰਕ ਮਾਂ। ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਦੱਸ ਮੁੰਡੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਤਰੀਕ ਦੱਸਾਂ? ਮਾਂ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਭਾਵੇਂ ਕੱਲ੍ਹ ਚੱਜ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਣ। ਵੇਖੀ ਮਾਂ, ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਤੇਰੀ ਧੀ ਦੇ ਰਸਤੇ ਚੁਲਕਾਰ ਬਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਚੰਗਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਨਾ ਲੱਗਦੀ ਹੈ? ਲਾਲਾ, ਓਹੋ, ਚੱਲੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਚੱਲ ਚੁੱਪ ਕਰ। ਤੈਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ। ਬਲਕਿ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ। ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਵਾਲਾ ਸਲੂਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਅੱਛੂ ਨੂੰ ਬਦਮਾਸ਼ ਸਮਝ ਕੇ ਵੀ ਉਹਦੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਨੂੰਹ ਬਣਾਉਣਾ ਸਿਆ ਗਏ ਹੋ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਬੂਤ ਹੈ। ਇਹ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਨਜ਼ਰ ਹੈ ਭੈਣਾ, ਧੀਆਂ ਤਾਂ ਸਭ ਦੀਆਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਪਾਗਲ ਨੇ। ਜੇ ਅੱਛੂ ਬਦਮਾਸ਼ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਭੈਣ ਦਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੈ? ਰੱਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਹਯਾਤੀ ਦੇਵੇ, ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜੇ। ਲਓ ਮੇਰੀ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਹੋਰ ਵੀ ਸੁਣੋ। ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਧੀ ਦੀ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਹੋ ਜਾਵੇਗੀ ਤੇ ਫਿਰ ਦੱਸਾਂਗੀ। ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ? ਹਾਂ, ਅੱਛੂ ਨੇ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ ਹੈ? ਹਾਂ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ਰੀਫ ਹੋ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨਹੀਂ ਬੁੱਢੀਏ? ਅਸੀਂ ਅੱਛੂ ਬਦਮਾਸ਼ ਦੀ ਭੈਣ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਸਾਂ ਕਿਸੇ ਸ਼ਰੀਫ ਭਰਾ ਦੀ ਭੈਣ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਸੇਰ ਸਾਹਿਬ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਹ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਜੇ ਅੱਛੂ ਬਦਮਾਸ਼ ਦੀ ਭੈਣ ਸਾਡੇ ਘਰ ਚ ਹੋਵੇਗੀ ਤੇ ਸਾਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਸਾਨੂੰ ਸਲਾਮਾ ਕਰੇਗਾ, ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਚੁੱਪ ਜਾਣਗੇ। ਉਹ ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਅੱਛੂ ਬਦਮਾਸ਼ ਦਾ ਭਲੋਈ ਹੈ। ਤੇ ਚਲੋ ਫਿਰ ਚੱਲੀਓ। ਚੱਲ ਬੇਗਮ। ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਦਾ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਮਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਹੁਣ ਦੱਸ ਮਾਂ, ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੇਰੀ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਨੇ ਤੋੜਿਆ ਜਾਂ ਤੇਰੀ ਦੱਸੀ ਹੋਈ ਸ਼ਰਾਫਤ ਨੇ? ਤੂੰ ਤੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਟੋਲੀ ਚ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹੋਣ। ਅੱਖਾਂ ਕਿਉਂ ਫੇਰ ਲਈਆਂ ਨੇ? ਸੱਚੂ ਬਦਮਾਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਟੁੱਟ ਸਕਦਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਤੇ ਯਕੀਨ ਆ ਗਿਆ ਹੋਣੀ ਮਾਂ ਕਿ ਧੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬਸਤੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਰਸ ਬਦਮਾਸ਼ ਹੋਣ। ਹੁਣ ਤੂੰ ਹੀ ਦੱਸ ਮਾਂ, ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਜਾਵਾਂ ਇਸ ਭੈਣ ਨੂੰ? ਬੋਲ ਮਾਂ, ਜਵਾਬ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ? ਚੁੱਪ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਈ ਹੈ ਮਾਂ, ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੀ ਮਾਂ। ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਤੂੰ ਹੈ ਤੇ ਸੋਚ,
मेरा तेरे सिवा रही कौन गया? इसलिए तो मैं चाहना कि तेनों विद्या कर दिया। मेरी जिंदगी का की भरोसा है? सुते बदमाश नू तो शरीफ भी जिंदा नहीं रहने देंगे। मैं चाहना कि फार मैं सिर तो लाई दिया। मेरी मन विद्या तू ब्याह कर ले, भाभी कारी जाएगी ते इस कारी च रौनक आ जाएगी। दिल टूट जाए आपदा ते खुशियों च भी दुख दिसदा है, तू वो बंद कर ले, मैं सुकून लब के होने आना वहां। खरे की गल नशे ही नहीं आया यार। बस कर दो भलवान जी, यह थोड़ी दूसरी बोतल है। नहीं यार, तू कि शराब च पानी पाके तो नहीं लिया? नहीं भलवान जी। यह दस जी रहा, अच्छू दे डेरे दौनक कितने टुर गई ने, मैं कला क्यों रह गया वहां? तुसी बदमाशी जो छड़ दिती है, हुण तुहाडे कोल बैठ के किसी ने की लैना? मेरा यार कासू भी मैनू छड़ गया? नहीं भलवान जी, वो तो बड़ी देर तक ताड़ा इंतजार करता रहा, तो फिर वो घर चला गया, तो जांदे रही फड़ा चाबियां, असी उन्हों आप लैण जांगे। शेरू लै उस टैक्सी ड्राइवर का घर तो जा पाओ, जाके शराबा के मुंह खोल, ते असी हुणे तेरे कोल पहुंचे, आओ मेरे नाल। जिदे ते परछावा भी पै जावे Thank you.
ਕਿਨਾਂ ਮਾਰਿਆ ਤੈਨੂੰ? ਲੈ ਜਾ ਛੂ। ਮੈਂ ਜੁਰਮ ਕੀ ਹੈ? ਕਤਲ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੋਰ ਕੀ ਜੁਰਮ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਮੈਂ ਬੇਗੁਨਾਹ ਯਾਰ ਥਾਇਆ। ਮਕਤੂਲ ਦੇ ਸਰਾਣੇ ਅੱਛੂ ਬਦਮਾਸ਼ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਤਲ ਉਹਨੇ ਨਾ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ, ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਾ ਇਹਨੂੰ। ਕਦੋਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਰਦੀ ਦੇ ਪਵਾ ਦਿੱਤੀ ਆ ਥਾਇਆ ਰਾਣਾ, ਪਰ ਮੁਜਰਮ ਨੂੰ ਪਛਾਣ ਦੀ ਤੈਨੂੰ ਅੱਖ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ। ਜੇ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਚੋਕਾ ਖਾ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਅੱਖ ਆਪੇ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਾਬ ਕਰ ਲੈਗੀ। ਲੈ ਜਾਣਾ ਹੈ ਮੈਂ ਖੂਨ ਦਾ ਬਦਲਾ ਖੂਨ ਹੀ ਲਾਂਗਾ। ਕਾਸੂ, ਇਹੋ ਹੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੀ ਲਾਲਾ ਜਿਹਦੇ ਤੂੰ ਅੱਛੂ ਨੇ ਚਿੜ ਕੇ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕੀਤਾ। ਤੇਰੇ ਬਚ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ, ਚੱਲ। ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਚ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਨਰਸ? ਨਹੀਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਆਖਿਰ ਇਹ ਕਿਸ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਇਹਨੂੰ ਹਸਪਤਾਲ ਛੱਡ ਕੇ ਗਏ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ। ਕਿਵੇਂ ਦੱਸੇਗਾ ਨਰਸ? ਇਹ ਵੀਰਾ, ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਕੋਈ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ। ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਭੈਣਾ, ਪੁਲਿਸ ਮੌਕੇ ਦੀ ਗਵਾਹ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤੇ ਮਕਤੂਲ ਦੇ ਵਾਰਸਾਂ ਦੀਆਂ ਗਵਾਹੀਆਂ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਮਜ਼ਬੂਤ ਨੇ। ਪਰ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਤਾਂ ਬੇਗੁਨਾਹ ਹੈ। ਕਾਨੂੰਨ ਕੋਲ ਐਸਾ ਕੋਈ ਪੈਮਾਨਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੁਜਰਮ ਤੇ ਬੇਗੁਨਾਹ ਨੂੰ ਪਰਖਣ ਲਈ ਉਹਦੇ ਦਿਲ ਦਾ ਹਾਲ ਮਾਲੂਮ ਕਰ ਸਕੇ। ਬਹਰਹਾਲ ਤੂੰ ਦੁਆ ਕਰ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਫਸੋਸ ਹੈ ਬਾਈ ਕਿ ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਅਸੀਂ ਤੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨਹੀਂ ਬਚਾ ਸਕੇ। ਅਜੇ ਤੂੰ ਇਸ ਕਾਬਿਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਹੌਸਲਾ ਕਰ ਭਾਈ, ਹੌਸਲਾ। ਨਰਸ, ਇਕੱਲਾ ਸਾਲ ਕਰੋ। ਓਏ ਮੈਂ ਪਿਓ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕੱਲ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਅੱਥੋਂ ਖਾਲੀ ਆਉਂਦੀਆਂ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਲਾਲਾ, ਗਵਾਈਆਂ ਠੁੱਕ ਲੱਗ ਗਈਆਂ। ਅੱਛੋ ਨੂੰ ਹੁਣ ਮੌਤ ਕੋਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਚਾ ਸਕਦਾ। ਓਏ ਜੇ ਬਚ ਵੀ ਗਿਆ ਤੇ ਜਿਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦਾ ਕਾਤਲ ਹੈ। ਓ ਰੱਬ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਜੱਜ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਤੇ ਸੁਣ ਲੈਣ ਦੇ। ਫਿਰ ਸ਼ਹਿਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਖਰਾਬ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਰੇ ਭਰਾ ਦੀ ਰੂਹ ਵੀ ਸੰਗੜਾ ਪਾਉਣ ਲੱਗ ਪਏਗੀ। ਆਰਡਰ, ਆਰਡਰ। ਕਾਤਲ ਅੱਛੋ ਨੇ ਜੈ ਸਾਹਿਬ, ਪੁਲਿਸ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਮੌਕਾ ਵਾਰਦਾਤ ਤੇ ਅੱਛੂ ਨੇ ਇੰਨੀ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਪੈਰ ਡੋਲ ਰਹੇ ਸਨ। ਮਿਲਾਰਡ, ਸ਼ਰਾਬ ਦਾ ਨਸ਼ਾ ਇਨਸਾਨ ਕੋਲੋਂ ਨੇਕੀ ਬਦੀ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਖੋ ਲੈਂਦਾ। ਅੱਛੂ ਸਿਰਫ ਕਤਲ ਹੀ ਇਸ ਲਈ ਕਰ ਗਿਆ
उन्हें अपने आप की कोई खबर नहीं सी। मिलाउट पॉइंट नोट किया जाए, सरकारी वकील के मुताबिक अच्छू ने कतल हिरासत नहीं किया बल्कि कतल नशे की हालत हो गया। लेकिन मिलाउट पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक अच्छू ने कतल दुश्मनी बनाते किया है, इसलिए इस तो पहले ही मुलजिम ने मेरू तो कातलों ने हमला किया। पुलिस ने पॉइंट खारिज किया जाए मिलाउट, इसलिए कि अच्छू से इरादा कतल का जुर्म साबित नहीं हो सकया। गवाह पेश किए जा। इंस्पेक्टर न्याजी, तुसी जो भी कुछ कहोगे खुदा नू हाजर नाजर जानदे सच कहोगे? मैं जो भी कहांगा खुदा नू हाजर नाजर जान के सच कहांगा। जनाबे वाला, मैं ते मेरे चंद साथी उस रात गश्त ते सा के मौका ही वारदात ते असा मकतूल शेरू दी लाश वेखी जड़ा आखिरी साल आ रहा सी ते शहर दा खतरनाक बदमाश अच्छू ओदे सीने चो खंजर कढ रहा सी। इंसाफ दी रोशनी, पुलिस रिपोर्ट ते गवाहां दे बयानात दे मुताबिक अदालत इस नतीजे ते पहुंची है कि कतल पुरानी दुश्मनी दी वजह नाल होया। इसलिए अदालत आलिया मुलजम मच्छू नू ताजी रात पाकिस्तान दफा 302 मैनू तेरी सुनाई सजा का कोई फैसला कबूल नहीं होगा। जब तक बदमाश कभी भी सजा नहीं हुई, जो मैं इंसान बनिया ते तुहाडा कानून मेरे लिए सजावा लेके आ गया। वो तोहीन अदालत कर रहे हैं। तेरी अदालत की तोहीन मेरी जिंदगी तो ज्यादा महंगी नहीं साहब। ये अदालत और दुकान है जिथे जिंदगी नहीं सिर्फ मौत मिलती, जिंदगी आने मुहाफिज नहीं कातिल। मैं सजा भूल गई साहब, मां का दस्या शराफत का सबक हमेशा नहीं भुला दिया। शरीफ हो के मैं अपने सुख को बैठा, एक बारी फिर बदमाश बन के इस शहर खराब करूंगा। कानून के मुहाफिज नहीं, अच्छू का नाम मौत का पैगाम बन जाएगा। एक बदमाश की दहशत कानून का फैसला नहीं बदल सकती। अच्छू इंसाफ ले, मेरी जान भी चली जाए तो मैं फख्र महसूस करूंगा। मेरा कलम एक बदमाश के हुक्म गुलाम नहीं, खुदा ते उहदे रसूल के फैसलों का गुलाम है। वजीरा ते पाकिस्तान दफा 302 के तहत मुलजम मच्छू नू 20 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई जाती है। तू ते गुनाह नू सजा सुना दिती है, आए मेरी सजा दा भी इंतजार करी, इंतजार करी।
अदालत सजा पर हूं तेरी गलती इतबार कौन करेगा तेरे को रब ने यकीन दुआने वाली ताकत भी खोली कभी अदालत ने फैसले भी बदले ने कातल तू सा अदालत में पेश हो सारे अच्छू का यार है मेरा ख्याल है वो जान बचाना चाहता है पागल हो गया मुंडिया और मैं मौके से अच्छू आप देखे नारे अगवाई मैं अदालत ही दे चुके हैं जा चला जा तू अच्छा चला जा अच्छी तेरी कोई मदद नहीं कर सकते यार ही नहीं यार सोनी से चढ़न भी तैयार हो जाते कासू तेन की होया तू तो फड़फड़ बोलना सा तेरे यार ने कत्ल कर दिता कासू तेरे को सजा हो गई कत्ल तू किता है की कह रहे तो फिर तो अदालत पेश क्यों नहीं होया पुलिस को मफरूर क्यों रहा हूं कुछ नहीं हो सकता कासू अदालत से कुछ समझेगी तू यार नु बचाने लिए कुर्बानी देना चाहना इस सच नु दुनिया झूठ समझेगी कासू मैनू यकीन हो रहा है कि तू यार नु बचाने लिए कुर्बानी देना चाहना पर अदालत से किसी की यार नहीं और किवें मनेगी किस्मत ने तेरे ते घोर जुलम कर दिता है मां वीर मैनू पैन कह के किवें बुलाएगा किवें बुलाएगा पर इसे दस पुत्र जे तू पैन की इज्जत तो चिड़के कतल किया सजा अच्छू क्यों मिली है वो भी तक पैन का भरा है पुत्र जे तेन कुछ हो गया मैं मर जावी जे तू आप क्यों नहीं अच्छू अपने कई दुश्मन छड़ गया किधरे एक खुशखबरी तो तुम सुनी लीए रात एक खुशखबरी पूरा शहर सुनेगा होगी लाला ओए अच्छू की भैन अज रात मेरी चोली चोवेगी ना ही हूं कोई बचाने वाला नहीं है मन क्या लाला तेन तू की मनना मेरू पूरा शहर मनेगा जे साडे भरा ने सानू कबर चो मुबारक भेजिया तो फिर असि भरा ही जी दस दिता तू तेरी जबान उन्हें जालमे के जुलम का शिकार हो गई जे मैं उन्हें वास्ते मौत तो पुछावा बचावगा क्या कर बस तू भी रहेगा इतने अंदर मैं भी नहीं रहांगा तू जाके मेरी भैन की हिफाजत कर कासू
ऐसे दुख नाल ना कि बदमाश तेन चुके ले आए। बदमाशें थी पैरा बदमाश चुके लेके आते ने तुसी मैंने बचा के बड़ा बड़ा जुर्म किया। तेरे फरादा की ना है अच्छू बदमाश। अच्छू बदमाश दे मैनु सजा बोल। जिन्हें सजा का फैसला तस्लीम करने तो इनकार कर दिता। बेटे मैंने भी मुंशी ने दसिया सी तो उन्हें तेन परी अदालत च किया है कि वो तेरे को सजा का बदला जरूर लवेगा। इसलिए तो मैं चाहना मां जी कि इस घर के किसी मुलाजिम को भी यह पता ना लगे कि अच्छू बदमाश की भैन इतने रहती है। मैं नहीं चाहता कि लोग मेरे ते इल्जाम ला कि मैं अच्छू बदमाश को सजा ही इसलिए दी सी कि भैन इस घर च आ जाए।
हाँ इस गल का इलम तो अच्छू भी नहीं होना चाहिए कि वो भैन इस घर च रह रही है। बदमाश जहालत नशे डुबे होंगे ने कितने तेरी इस नेकी का गलत मतलब ना ले लवे। हाँ माँ जी तुसी भी मुलाजमान को मना कर देना कि वो आपदा यह ना दसन कि यह घर एक कानून के मुहाफिज का है। ठीक है बेटे। अच्छा माँ जी मैं हूँ चलता। आपदा बेटी जी माँ जी की गल है बेटी की सोच रही सन। कुछ नहीं माँ जी कमली सारी रात अखां च गुजार दी हो चला हूं चल के सौ जा। अच्छा माँ जी खबरदार जे मैं तेरे चेहरे से हूं परेशानी देखी। मैं तेन बेटी आख्या ना तो हूं सारी दुनिया दी खुशियां तेरी चोली च होंगे। माँ जी ठीक है ना। माँ जी तो ठीक ने घर के काम मैं आप शुरू किए ने। वो क्यों? इसलिए कि तुसी मैं कार्य बना दे के एहसान किए। की कर ले बेटे आपदा क्यों है? अज फिर भरा याद आ गया सू। मैनू तो डर ही लगता है माँ जी इतने भरा का दुख यदि जिंदगी का रोग ना बन जाए। एक गल करा बेटे हुक्म करो मां जी। तेन याद है ना आज तो कुछ दिन तुसी कहना की चाहते हो मां जी? एह बेटे पहले ऐसी कुड़ी का रिश्ता साडे घर आया सी ते तू ऐ कह के इनकार कर दिता सी कि मां जी एक बदमाश की भैन का रिश्ता है। तो कदों तक अपने भरा की याद च रो रो के जिंदगी गुजारती रहेगी। मैं चाहनी हाँ आपदा अपनी नूह बना लवा। मां जी हाँ बेटे यह मेरी ख्वाहिश ही नहीं बड़ी वड्डी नेकी है। तू इंसाफ की कुर्सी से बह के मुजरमान सजा से सुना देना है पर आपदा वर्गिया हजार लड़कियों के बारे तू कभी नहीं सोचा जिन्हों के बदमाश भरा अपने जिंदगी बर्बाद कर जाते हैं। यह तो सची क्या जी मां जी। बेटे फिर तू हां कर दे जीवें दादी मर्जी। लगियां इंज तोड़ना
तेरी भैन की इज्जत का इंतकाम लैन ले एक नहीं उन्होंने कई साथी मार दिते। दुश्मन दुश्मन चाहते हैं कि नहीं सानू पता लग गया तेरे दुश्मन अज इस जेल में आ गए पर आपदा का कदे पता नहीं लगा। आपदा का पता तो हूं मैं दुश्मन की शहरत तो टुलते लोग पूछ लूंगा। इंतकाम का वार खाली नहीं गया ते फिर तेन भी तेरी ऐस जुर्रत पी योजी सजा मिलेगी ते कानून तोड़न वाले मुजरिम तेरी हालत वेख के इबरत हासिल कर। मैं तेरे कानून कुछ नहीं आख्या साहब बहादुर सिर्फ अपना इंतकाम लिया जो मैं लेंदा रहा। कानून मुआशरे के हर आदमी इंतकाम लैन की इजाजत दे देवे इस मुल्क कानूनीयत कतल गारत के सिवा कुछ ना होता। कानून मकसद इंसानियत एहतराम था जड़ा इंसानियत एहतराम नहीं करता
कानून भी उन्होंने कभी माफ नहीं करेगा। यस सर। चिस्तकी बंद कर घोड़े मारो। आज तो बात हर मुजरिम कानून खुदा समझ के उसकी पूजा करे। होश विच आवे ते एनु फिर कोड़े मारने शुरू कर दियो। मैं भी बदमाशी ये दिमाग चो हमेशा ही कट दियांगा। जन्नत ही घर की चार दीवारी होंगी है। अच्छा अच्छा मैं चलना। एक गल समझाना, मैं कहना तो नहीं सी पर दिल के हाथों मजबूर हो गई। दस कहना की चाहनी है। बड़ी मुद्दत हो गई है वीर नूं वेख्या, बड़ा ही दिल करता उन्हें मिलन दे। क्यों नहीं क्यों नहीं, भैन भरा तो किवें दूर आ सकती है। मैं तेनों बड़ी जल्दी उहदे नाल मिला दियांगा। एक बदमाश की दहशत कानून का फैसला नहीं बदल सकती है छू। एक बदमाश की दहशत कानून का फैसला नहीं बदल सकती है छू। एक बदमाश की दहशत कानून का फैसला नहीं बदल सकती है छू। इंसाफ ले मेरी जान भी चली जाए तो मैं फखर महसूस करांगा। इंसाफ ले मेरी जान भी चली जाए तो मैं फखर महसूस करांगा। दहशत कानून का फैसला नहीं बदल सकती है छू।
एक बदमाश की दहशत कानून का फैसला नहीं बदल सकती है छू। बेगम के नाल बाहर गए हुए ने, घर च मैं ते सिर्फ उन्हों का बच्चा ही है। ए, तेरे साहब का बच्चा है? हाँ, पर तू इत्थे की लैणा है? इस सवाल का जवाब तेरा साहब तेनू आपे दे देगा। ओए, ये बच्चा मेरे हवाले कर दे। नहीं नहीं, मैं एक मां के जिगर का चुकर हवाले नहीं कर सकता। ओ पागल क्यों नहीं होए? अपने साहब नू बेगुनाह छुआया सी, अपना इंतकाम लेके वापस चला गया। तुम यह भी दस दी कि जिन्हों तू सजा दे के वह घर उजाड़िया सी, वो तेरा घर उजाड़ के चला गया। मार दे छू, इनू मार दे। उस छज ने तेरी जिंदगी की बर्बादी की थी है। ते तेरी भैन दिया खुशियां का कातर भी है। अपने पुत्र की लाश वेख के उन्हें पता लग जाएगा कि किसे बेगुनाह को सजा देने का अंजाम की होता है। इनू मार दे छू। अम्मी, अम्मी। रहम ना करी छू, रहम ना करी, नहीं ते तेरे वर्गे सूली चढ़ते रहेंगे। मावा मरदिया रहनगियां ते भैं उजड़दिया रहनगियां। अम्मी, अम्मी। कसो, मैं अपनी जिंदगी की बर्बादी का इंतकाम ले रहा हां।
जज नूदे पुत्र की लाश का तोहफा जरूर भेजूंगा। जिंदगी च पहली बारी सवाल भी किते ते किन्ना होगा चाहे कसो मैं तेरे सिर दे सदके च इस बच्चे की जिंदगी नहीं लेना पर हुण कोई दूजा सवाल ना करी वे मैं अपने इंतकाम लैण लई एक फैसला होर कर लिया। अच्छू ने एक सजा तैनू नहीं मैंने दिती है बदमाश ने एक पैर कोलो नहीं एक जज कोलो दे फैसले दा इंतकाम लिया है। जिस राज मैं इन्नी देर दिल्ली च लुकाई रखा अजो आप ही खुल गया मैं ही जजा जिन्ने तेरे प्रार नू सजा सुनाई सी पर जो मैं ये वेख्या कि मुजरमा दे वारसा नाल मेरा कानून कोई हमदर्दी नहीं करता ते मैं तेरे नाल शादी कर ली नहीं जानता था कि बदमाश मेरे को इंतकाम ले लग गया अपनी बहन दिया खुशियां खो के ले जाएगा। जज नू कदे भी नहीं मिलेगा। अच्छू साडा उस्ताद दा चेहरा एहोजा बगाड़ेगा और जज ते की एदी जम्मण वाली मां भी नहीं पछाण सकेगी। की नाया तेरे उस्ताद दा जगे बर्दा फरोश नू कौन नहीं जानदा अच्छू भलवान अपनी पछाण कराए ओ एक मफरूरा ते पेशा मावा दिया झोलिया खाली करन दाई ओए ते फिर मैं ओदी जिंदगी दे साह वधा के चंगा ही कीता है। ले जाए चज दे जिगर दा टुकड़ा अन्ना लूला लंगड़ा होके शहर दे बाजारां च फिरे ए होई मेरे इंतकाम दा खड़ा के बड़ा सुथरा माल है भाई इस मां दी चोली खाली की तिया त्यादा प्यू कौन है इस शहर दा शिशन जज फलक शेर ओ त्या कानून वालिया दा पुत्र है बड़ा त्यादा सियन बगाड़ के की मुल दे साय सौते दा 5000 ना है मैं इस बाल का तीन ना तो वध ना देता और देख तो सही उस्ताद है कितना सोना बाल है ए सोने कट ने ए सोना ते वो तो लगेगा जो तो इतिया खां कटांगा ये शहर दे जज दा पुत्र है ओए अभी ते मामा दे पुत्र ने और 3000 सारे शहर की नाकाबंदी की है बड़ी जल्दी तुहानू दी गिरफ्तारी की इतला मिल जाए और गिरफ्तारी की इतला ना मिली तो तुहानू इस नौकरी तो डिसमिस होने का आर्डर जरूर मिल जाएगा। मैं किसी भी सूरत च बर्दाश्त नहीं कर सकता कि कोई गुंडा या बदमाश अपने आप को कानून तो तक मत समझे। तू तो बदमाश पुत्र शरीफ बनाण का सुहाग खट के अगले जान तुर गई है पर मैं बदमाशी छड़ के दुनिया च बड़े दुख सह दे बा ना ही मैं अपनी भैन की ढोली नु कंधा दे सकिया ते ना ही उहदे चनासे नु हुण ते बस एको ही चाह है मां इस दुनिया के सारे मापिया के मुंह बंद कर दिया जड़े अपनी औलाद को शराफत का सबक देते दे ते चीख चीख के मावा दस्या के जे
पुत्र चम्मो ते उन्होंने बदमाश जरूर बनाना दिल्ली ना आया छू ऐसे ही खिलौता रही हो छू अगर तू नसना भी चाहे ते इस पिस्तौल दी गोली को तेज नहीं नस सकता साधक हथकड़ी ला ला इनू हथकड़ी हाथ च रख अजे मैं अपनी मां की कबर से फातिया पढ़नी है असि तेन इज्जत देने मैं तेरे इज्जत की लौड़ नहीं थानेदारा तुसे भी सारे हाथ चुके फाते बुलाओ अच्छा एक बदमाश की मां की कबर से पढ़ावे ते फातिया ना पड़े हाथ चुको मच्छू ने कादर नु कतल नहीं किया मिलाड ऐ जेलो भी मकरूर होया इहदी ते भी इल्जाम है कि इन्हें हजूरे वाला दे मासूम बच्चे भी अगवा किया तू अपनी सफाई च कुछ कहना चाहना है क्या तू मकतूल मीरू दे कतल तो इंतना है क्या एक मासूम बच्चे नु अगवा भी तू ही किया है ਮੁਲਜ਼ਮ ਦੀ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਇਹਨਾਂ ਜੁਰਮਾਂ ਦਾ ਇਕਰਾਰ ਹੈ ਮਿਲਾਡ ਔਰ ਥਾਣੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਨੇ ਇਹਨਾਂ ਜੁਰਮਾਂ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅਦਾਲਤ ਏ ਆਲਿਆ ਕੋਲ ਸ਼ੱਕ ਦੀ ਕੋਈ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਇਸ ਲਈ ਮੁਲਜ਼ਮ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਜੁਰਮਾਂ 'ਚ 3 ਸਾਲ 7 ਸਾਲ ਤੇ ਕਤਲ ਦੇ ਜੁਰਮ 'ਚ ਸਜ਼ਾਏ ਮੌਤ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ते तू मैनु सुना ही दिती है साहब बहादुर पर तेरे दिल का जख्म फिर भी नहीं भरिया कमरे अदालत खाली कीता जाए मैं मुल्जम नाल जाती सवाल करना चाहता कानून दा खुदा यो पुछना चाहता है ना कि उदा पुत्र किथे वे क्या ठीक बुझा ना साहब हां छू एक जज बन के मैं तेनु जुर्म दी सजा ते सुना देती है पर हुण प्यो बन के मैं पूछना चाहना वा कि मेरा पुत्र किथे वे तेरा पुत्र मैनु की पता होवे मैनु पता भी होवे ते नहीं दसांगा कदी नहीं दसांगा अच्छू रब दा वास्ता ही फाय लगन तो पहला मेरे पुत्र दा पता दस जा तेरे मरण तो बाद मैं अपने बच्चे का किधे कोलो पूछांगा किधे कोलो पूछांगा क्यों साहब दिल हथ पिया ही कि नहीं यकीन कर मैं राज अपने दिल च लैके मर जांगा कानून दिया किताबा पढ़ तारीख के फरके उल्टा ते जुल्म दे नवे नवे तरीके लब कोई एहो जी सजा सुना कि मैं मजबूर हो के तेरे पुत्र का पता दस दिया सजा लिखण वाले हाथ च तेरे कोलो अपने बच्चे की भीख मंग रहे ने अच्छू मैं तेरे अगे मां की ममता की फरियाद कर रहा पर समाना मेरी मां नू मार चुका साहब मैंने इस रिश्ते का कोई एहसास नहीं जे मैं कहां बच्चा तेरी भैन का है तो फिर मेरी मोई भैन से इल्जाम न ला किधरे मरण तो पहले मैं तेरे घर इस बार तुम ना उठा दिया ते फिर सुन अच्छू तेरी भैन मेरी बीवी है ते ओ बच्चा तेरी भैन का है हाँ तेरी बहन
मैं मौत तो बचा के सिर्फ इसलिए उहदे नाल शादी कीती सी कि माशरा बदमाश ते गुनाहवां दी सजा उहदे वारसां नूं दिंदा है। ते फिर छेती नाल मेरियां फेड़ियां खोल दो साहब जी, मैं अपनी भैन दे अखां दे चारां नूं लिया वां। हां चू जल्दी नाल मेरा बच्चा लिया। नहीं नहीं नहीं, नहीं। ताकत कानून ने मैनू भी नहीं दी कि मैं तेरी हथकड़ियां खोल सका। अज इंसाफ ने मैनू भी हथकड़ियां पा देने, अच्छू मैनू भी हथकड़ियां पा दी। रब्ता मास्टर जी मेरे संगल तोड़ दो, जज साहब मेरे संगल तोड़ दो, नहीं तो मेरी भैन अपने पुत्र की शक्ल नहीं पछा सकी। मैं मजबूर हूं, अच्छू मैं मजबूर हूं, मजबूर हूं। रैप करो साहब बहादुर, रैप करो, सारी जिंदगी जज रहे हो, अज ते पियो बन जाओ। मैं तुहाडे पुत्र नूं ना जालमां कोल छड आया हां, जिहड़े मासूम जी जिंदगी दी शकल विगाड़ देणगे, जज साहब शकल विगाड़ देणगे। मेरा बच्चा नहीं, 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 रैप करो, रैप करो जज साहब, ले जाओ। हथकड़ी खोल दे बख्शू।
बात तेन मिलना है खाली।